केवल इतने से मिट्टी में जाने पर ही 5 डोर थार फंस जाती है, जिसे देखकर कुछ लोग बोल रहे हैं कि 5 डोर थार बेकार और बकवास गाड़ी है, इससे अच्छी तो 3 डोर थार है। तो चलो आज हम करा ही देते हैं इन दोनों के बीच ऑफ रोडिंग टेस्ट और देखते हैं कौन ज्यादा पावरफुल है। लेकिन उसे देखने से पहले थार लवर्स वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लो। तो दोस्तों पहले आती है 5 डोर थार की ऑफ रोडिंग और अब आती है 3 डोर थार की ऑफ रोडिंग। ज्यादा पावरफुल कौन है कमेंट्स